राम दोस्तों, आज है रामनवमी यानी श्री राम का जन्म। श्री राम जी का जन्म, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जी का जन्म आज ही हुआ था और इसी के उपलक्ष्य में हम रामनवमी मनाते हैं। अभी मैं आपको झांकी दिखाऊंगा जो आरा में बिल्कुल टॉप स्थान पे आती है। ये मतलब पूरे बिहार में बहुत ही टॉप क्लास में आता है। तो आज है वो ये, और इसी का आज का जो ब्लॉग था ये मेरा खास बनाने का मकसद यही था। मैं आपको पूरा आज रामनवमी का झांकी दिखाऊंगा। तो उस मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जिन्होंने हमेशा हमें सच्चाई के मार्ग पे चलना सिखाया, आज उनका जन्म है। और ये एक हिंदू के लिए पूरे ये महापर्व ही इसको हम मानते हैं। ये बहुत बड़ा महापर्व है। तो मैं आपको पूरा दिखाऊंगा। अब वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और हमें सपोर्ट कीजिए ताकि हम ऐसे ही ब्लॉग आप तक पहुंचाते रहें। और तो चलिए मिलते हैं हम आपसे वीडियो के अंत में। तब तक हम आपको दिखाते हैं झांकी। तब तक खुश रहिए, व्यस्त रहिए और जय श्री राम।
Ramnavami.